A very good morning, dear students. Welcome to e-learning classes of Sacred Hearts of the subject Business Studies. Dear students, in the previous lecture of Business Studies, we have started our first chapter, that was Nature and Purpose of Business, in which we have discussed about the topic that is the business risk. So, dear students, in the previous lecture, we have discussed about the meaning of business risk. What was that? It refers to the possibility of losses or inadequate profits due to uncertainties or unexpected events which are beyond the control of human being. Apart from the meaning or the concept of business risk, we have discussed about the nature of business risk, in which we have discussed the 4 points. The first, business risk arises due to uncertainties, that means nothing is certain. Second, risk is essential part of every business, which means we cannot depart business and risk, both are joint. Third, degree of risk depends upon the nature and size of business. If you are dealing in the trendy products or goods, there will be higher amount of risk, and if you are dealing in the standardized product, there will be low amount of risk. In the same way, if you are dealing in large size of business, there will be high risk, and if you are dealing in the small scale business, then there will be low amount of risk. Apart from that, the fourth and last nature was profit is the reward for bearing risk. रिस्क को बेयर करने का जो हमको प्राइज मिलता है, जो रिवॉर्ड मिलता है, वो क्या था? हमारा प्रॉफिट था. सो दिस वी हैव डिस्कस इन द प्रीवियस लेक्चर. टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द कॉजेज ऑफ बिजनेस रिस्क. So let's get started. The very first cause of business risk is the natural causes. If we talk about the nature, then dear students, nature is an independent phenomena. हमें पता है कि नेचर कैसा है? इंडिपेंडेंट, दैट मीन्स किसी पे डिपेंडेंट नहीं रहती. ये एक अपना ही नेचुरल फिनोमेना है, एंड ह्यूमन बींग्स हैव नो कंट्रोल ओवर इट. ह्यूमन बींग को नेचर को फॉलो करना पड़ता है. ह्यूमन बींग का नेचर को कंट्रोल करने में कोई भी रोल या फिर कैपेबिलिटी नहीं है. सी नेचुरल कैलेमिटीज़, देर आर लॉट ऑफ नेचुरल कैलेमिटी लाइक अर्थक्वेक हो गया, फ्लड हो गया, है ना, ड्राउट हो गया. तो ये जितनी भी नेचुरल कैलेमिटीज़ हैं अफेक्ट अ बिजनेस अलॉट. ह्यूमन बीइंग की सिर्फ पर्सनल लाइफ को अफेक्ट नहीं करती हैं, इसके साथ साथ ये बिजनेसमैन को भी क्या करती हैं? अफेक्ट करती हैं, एंड कैन रिजल्ट इन हैवी लॉसेस. और अगर ये जो वेदर है या जो ये नेचर है कुछ भी अप एंड डाउन होती है, तो क्या होता है? इससे जो एक बहुत बड़ा अमाउंट ऑफ जो लॉस है वो बिजनेसमैन को पे ऑफ करना पड़ता है. सी फर्दर, द नेचुरल कॉजेज are such type of uncertain factors that human beings cannot make any preparation against. अब नेचर के अगेंस्ट अगर ह्यूमन बींग पहली बात तो कुछ परसेप्ट नहीं कर सकता, एंड इफ़ कोई परसेप्शन होता भी है तो ऑल द प्रिपरेशन सीम्स टू बी नल एंड वॉइड इन फ्रंट ऑफ द पावर ऑफ नेचर. तो ये इसने फर्स्ट पॉइंट बताया बिजनेस रिस्क का, दैट इज़ द नेचुरल कॉजेज, जो कि आपके नेचर से और नेचर रिलेटेड जो फिनोमेना हैं, जो प्रोसेस हैं या एक्टिविटीज़ हैं, उससे एग्जीक्यूट होते हैं. सेकेंड, ह्यूमन कॉजेज. एवरी ऑफ द बिजनेस इन्वॉल्व ह्यूमन. So, human causes are also one of the most important causes of business risk. Human causes are related to a chance of loss due to human being. अब human causes क्या है? अगर human being की वजह से कोई लॉस हो रहा है, किसी एम्प्लॉय की वजह से लॉस हो रहा है, तो इट विल बी कंसिडर्ड अंडर द कॉज ऑफ ह्यूमन कॉजेज. इसमें देखिए क्या क्या हो सकता है. द डिसऑनेस्टी ऑफ एम्प्लॉय कैन ब्रिंग हैवी लॉसेज. अगर आपका एम्प्लॉय जो है वो डिसऑनेस्ट है तो आपको उससे लॉसेज हो सकते हैं. ठीक है. इन द सेम वे द एम्प्लॉय में जो डिसऑनेस्ट है वो क्या कर सकता है? आपकी जो सीक्रेट इन्फॉर्मेशन है उसको कॉम्पिटिटर को प्रोवाइड कर सकता है, या फिर क्या कर सकता है? कंपनी के साथ ही डायरेक्टली खुद क्या कर ले? फ्रॉड कर ले. दिस कैन बी हैपन. See further, the employees may be careless and may mishandle the machinery. ऐसा भी हो सकता है कि वो dishonest ना हो लेकिन क्या हो? केयरलेस हो. और if the employee will be careless, तो जो उसकी हैंडलिंग होगी वो क्या होगी?
प्रॉपर नहीं होगी, मिस हैंडलिंग होगी, एंड इन दैट कंडीशन ऑल्सो जो मशीनरी है, रिसोर्सेज है, इन सब का क्या होगा, वेस्टेज होगा। तो बेसिकली अगर हम ह्यूमन कॉजेज़ की बात करें तो ये कॉजेज़ जनरली किसके साथ एसोसिएटेड होते हैं, विद द एम्प्लॉयज़ एसोसिएटेड होते हैं। नेक्स्ट देखिए इसने बताया आपको इकोनॉमिक कॉजेज़। इसमें देखिए इसने बताया इकोनॉमिक कॉजेज़ आर रिलेटेड टू चांस ऑफ लॉस ड्यू टू चेंज इन मार्केट कंडीशन। जब मार्केट कंडीशंस चेंज होती हैं और मार्केट कंडीशन चेंज होने की वजह से जो लॉस होता है वो इकोनॉमिक लॉसेस में आता है। देयर कैन बी प्राइस फ्लक्चुएशन, ऐसा हो सकता है मार्केट में प्राइस फ्लक्चुएट कर जाएं, फैशन चेंज हो जाए, टेस्ट चेंज हो जाए, चेंज हो जाए, डिमांड है वो चेंज हो जाए। अ लॉट ऑफ रीजंस कैन बी देयर फॉर चेंज ऑफ द इकोनॉमिक कंडीशंस। ठीक है, आगे देखिए इसने बताया देयर कैन बी चेंजेस इन द डिग्री ऑफ कंपटीशन, इन द जो कॉम्पिटिटर है उसकी जो अपनी क्या है स्ट्रैटेजी है उसमें चेंज हो सकता है, ये हो सकता है। ठीक है, आगे बताया देखिए ऑल दीज हैव अ डायरेक्ट इम्पैक्ट ऑन द अर्निंग्स ऑफ बिजनेस, और इनका बिजनेस और बिजनेस की अर्निंग्स पे क्या होता है, डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है। तो इकोनॉमिक कॉजेज़ कौन से हुए बेटा, वो सारे कॉजेज़ जिनकी वजह से मार्केट कंडीशंस चेंज होती हैं वो हमारे इकोनॉमिक कॉजेज़ में आते हैं। इसमें क्या हो सकता है, इसमें आपकी गवर्नमेंट की पॉलिसी भी हो सकती है ना। जैसे अगर हम लोग बात करें, एग्जाम्पल लेते हैं 1971 का। 1971 में क्या हुआ, व्हेन जनता गवर्नमेंट केम इन पावर, हमारे कंट्री में जब जनता पावर केम, जनता जो गवर्नमेंट थी वो पावर में आई, तो उसने क्या किया, तो उसने जो कोको कोला कंपनी थी और जो जितनी भी फॉरेन कंपनीज थी उन सबको क्या कर दिया, इंडिया से वापस भेज दिया कि दे विल नॉट ट्रेड इन इंडिया। और उसका रिजल्ट क्या हुआ, 1971 में जितनी भी बड़ी नामी गिरामी कंपनीज थी जो बहुत एक अच्छा खासा मार्केट में मार्केट शेयर रखती थी, उनको भी इंडियन मार्केट को छोड़कर क्या करना पड़ा, अपनी कंट्रीज़ को वापस जाना पड़ा। ठीक है, तो ये आपकी इकोनॉमिक कॉजेज़ हैं जिनमें भी मार्केट कंडीशंस क्या हो जाएं, चेंज हों, वो सब आपके किस में आएंगे, इकोनॉमिक कॉजेज़ में आएंगे। नेक्स्ट देखिए फिजिकल कॉजेज़ क्या है इसमें, ऑल द कॉजेज़ विच रिजल्ट इन डैमेज ऑफ एसेट्स। अब जिनकी वजह से एसेट्स क्या होती हैं, डैमेज होती हैं, वो फिजिकल कॉजेज़ में आते हैं। जैसे क्या हो गया, चेंज इन टेक्नोलॉजी में रिजल्ट इन मशीनरी बीइंग आउटडेटेड। आपकी टेक्नोलॉजी चेंज हो गई तो आपके पास जो एग्जिस्टिंग या फिर ओल्ड टेक्नोलॉजी की मशीन्स थी वो क्या हो गई, आउटडेटेड हो गई, या फिर आप ओल्ड टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं। ठीक है, आपकी जो मशीनरी उसमें मैकेनिकल डिफेक्ट हो गया। ठीक है, तो इन सब से क्या होगा, जो आपकी एसेट्स हैं वो क्या होंगी, फिजिकली डैमेज हो जाएंगी, फिजिकली नल एंड वॉइड वैल्यू की हो जाएंगी। तो इन सब को किस में इंक्लूड करेंगे, फिजिकल कॉजेज़ में इंक्लूड करेंगे। सो कौन कौन से पॉइंट्स हुए कॉजेज़ के, नेचुरल कॉजेज़ दैट आर बेसिकली एसोसिएटेड विद द नेचर एंड नेचर related phenomena. Thereafter human causes basically related with the employees and their working way, carelessness, dishonesty, these can be the causes. Thereafter economic causes जिनमें कि क्या होती है, आपकी जो मार्केट कंडीशंस क्या होती हैं, चेंज हो जाती हैं। एंड द लास्ट वन दैट इज़ अ फिजिकल कॉजेज़, जिसमें कि क्या होता है, जो आपकी एसेट है, फिजिकल एसेट है, वो क्या होती है, डैमेज होती है। वो सब किस में आएंगे, आपके फिजिकल कॉजेज़ में आएंगे। दिस इज़ ऑल अबाउट टुडे। गॉड ब्लेस यू ऑल।